ହୋଲିକୁ ନେଇ ପଲ୍ଲୀର ଦିଲ୍ଲୀ ସବୁଠି ଚଳଚଞ୍ଚଳ। ପାରଳାଖେମୁଣ୍ଡିରେ ଦୋଳ ଉତ୍ସବକୁ ମହାସମାରୋହରେ ପାଳନ କରାଯାଉଛି। ଛଅ ଦିନ ଧରି ପାଳିତ ଏହି ଉତ୍ସବରେ ପଞ୍ଚମ ଦିନରେ ମଘାପୋଡ଼ି ଉତ୍ସବ ପାଳିତ ହୋଇଛି, ଯାହାକୁ ଦେଖିବାକୁ ଜିଲ୍ଲା ତଥା ଜିଲ୍ଲା ବାହାରୁ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁଙ୍କର ଭିଡ଼ ଜମୁଛି। ଐତିହ୍ୟ ଓ ସଂସ୍କୃତି ସହର ପାରଳାଖେମୁଣ୍ଡିରେ ବାର ମାସରେ ପାଳନ କରାଯାଏ ତେର ପର୍ବ। ସବୁ ବର୍ଷ ଭଳି ଏଥର ମଧ୍ୟ ଦୋଳଯାତ୍ରାକୁ ବହୁ ଜାକଜମକରେ ପାଳନ କରାଯାଉଛି। 17 ତାରିଖରୁ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି ଏହି ଦୋଳ ଉତ୍ସବ। ପ୍ରତି ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ରାମସ୍ୱାମୀ ମନ୍ଦିରରୁ ରାଧାକୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ନଗର ପରିକ୍ରମା କରି ଦୋଳ ମଣ୍ଡପରେ ପୂଜାର୍ଚ୍ଚନା କରାଯାଇଥାଏ। ପଞ୍ଚମ ଦିନରେ ପାରମ୍ପରିକ ରୀତିନୀତି ଅନୁସାରେ ମାଘ ପୋଡ଼ି ବା ହୋଲିକା ଦହନ ଉତ୍ସବ ପାଳନ କରାଯାଏ। ଦୋଳ ଉତ୍ସବ କମିଟି ପକ୍ଷରୁ ଏଥର ସାଂସ୍କୃତିକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆୟୋଜନ ମଧ୍ୟ କରାଯାଇଛି। ସମସ୍ତଙ୍କର ଯେଉଁ ମହାବିଳନ ହରିହରାତ୍ମକ ଭେଟ, ଏହି ହରିହରାତ୍ମକ ଭେଟ ଏଠି ପାରଳାଖେମୁଣ୍ଡିରେ ଆଜି ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେଉଛି। ଏଠି ତିନି ତତ୍ତ୍ୱ ଶାକ୍ତ, ଶୈବ ଏବଂ ବୈଷ୍ଣବ ଏ ତିନି ସମ୍ପ୍ରଦାୟର ମହାମିଳନ ହେବାକୁ ଯାଉଛି। ଦୋଳୋତ୍ସବ ପ୍ରାୟ 6 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମର ଚାଲି ଆସୁଛି। ଏହା ଆମର ଏକାଦଶୀ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ହୋଲି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମର 6 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଚାଲି ଆସୁଛି। ହିନ୍ଦୁ ରୀତିନୀତି ଅନୁସାରେ ମାଘପୋଡ଼ି ଉତ୍ସବରେ ହରିହରଙ୍କର ଅପୂର୍ବ ମିଳନ ହୋଇଥାଏ। ଏହି ଅପୂର୍ବ ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ହଜାର ହଜାର ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁଙ୍କ ସମାଗମ ହୁଏ। ଏହାସହ ଯାତ୍ରାରେ ବୁଲି ଘରକରଣା ଜିନିଷ କିଣିବା ସାଙ୍ଗକୁ ଚଟପଟି ଖାଇବାର ମଜା ଉଠାନ୍ତି ସମସ୍ତେ। ପ୍ରତିବର୍ଷ ଆମର ଏଠି ଦୋଳ ପୂର୍ଣ୍ଣମୀରେ ଉତ୍ସବ ହେଉଛି। ଆମେ ସବୁ ବର୍ଷ ଆସୁଛୁ, ଦେଖୁଛୁ, ଆଉ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛି। ଦୋଳ ମିଳନ ଏଠି ତିନିଟା ଠାକୁରଙ୍କର ଦୋଳ ମିଳନ ହେଉଛି, ଆଉ ବୁଲାବୁଲି କରୁଛୁ, ଚାଟ୍ ଖାଉଛୁ, ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଧରିକି ଟିକେ ମସ୍ତି କରୁଛୁ। ହଁ, ମୁଁ ବହୁତ ଏନ୍ଜୟ କଲି। ଏଇଠି ବର୍ତ୍ତମାନ ବିଭିନ୍ନ ରଙ୍ଗାରଙ୍ଗ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଚାଲିଛି ପ୍ରତିଦିନ, ଯେମିତି ଶାସ୍ତ୍ରୀୟ ସଙ୍ଗୀତ ଗୋଟେ ଦିନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ, ଗୋଟେ ଦିନ ନୃତ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ, ଆଉ ତା ସହିତ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଦାସକାଠିଆ ପାଲା ଏଭଳିଆ ବ୍ୟବସ୍ଥା ମଧ୍ୟ କରାଯାଉଛି। ମାଘପୋଡ଼ି ଉତ୍ସବ ପରେ ରଙ୍ଗର ପର୍ବ ହୋଲି ଖେଳାଯାଏ। ଗଜପତିରୁ ବାସୁଦେବ ଦାସ, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ। ଆଜି ଦେଶର ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରେ ଧୁମ୍ଧାମ୍ରେ ପାଳନ ହେଉଛି ରଙ୍ଗର ପର୍ବ ହୋଲି। ଗତକାଲି ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ହୋଲିକା ଦହନ ହେବା ପରେ ଆଜି ରଙ୍ଗ ଲଗାଇ ପରସ୍ପରକୁ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଉଛନ୍ତି ଲୋକେ। ହୋଲିରେ ଭାଇଚାରାର ମଧ୍ୟ ଅନନ୍ୟ ପରମ୍ପରା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ପରସ୍ପରକୁ ରଙ୍ଗ ବୋଳି ହୋଲିର ଶୁଭେଚ୍ଛା ଜଣାଇଛନ୍ତି ଲୋକେ। ରଙ୍ଗରେ ଭିଜି ଯାଇ ସମସ୍ତେ ଆନନ୍ଦର ସହ ପାଳନ କରୁଛନ୍ତି ହୋଲି। ସେଭଳି ଅହମ୍ମଦାବାଦରେ ମଧ୍ୟ ରଙ୍ଗର ପର୍ବ ହୋଲିକୁ ଧୁମ୍ଧାମ୍ରେ ପାଳନ କରାଯାଉଛି। ଏଠାରେ ଲୋକେ କେବଳ ରଙ୍ଗ ନୁହେଁ, ଟମାଟୋରେ ମଧ୍ୟ ପାଳନ କରିଛନ୍ତି ହୋଲି। ରାସାୟନିକ ରଙ୍ଗର ବ୍ୟବହାର ଯୋଗୁଁ ଚର୍ମରେ ବିଭିନ୍ନ ରୋଗ ହୋଇଥାଏ, ତେଣୁ ତାହାକୁ ବ୍ୟବହାର ନ କରି ଲୋକେ ଟମାଟୋ ଦ୍ୱାରା ପାଳନ କରିଛନ୍ତି ହୋଲି, ଯାହାକୁ ନେଇ ଲୋକମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ବେଶ୍ ଉତ୍ସାହ ମଧ୍ୟ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା। टोमेटो फेस्टिवल अभी चल रहा है तो सबको बहुत मजा आ रहा है। आप देख सकते हैं क्राउड भी काफी ज्यादा है और ये कलर थोड़े अनहाइजेनिक हो जाते हैं। ये हाइजेनिक है, आपकी स्किन को भी कोई तकलीफ नहीं होती है और सब अच्छे से मजे कर रहे हैं इसमें। तबे होली को नहीं लोगों को मध्य रे की भली रही ची उत्साह से ने अधिक सूचना दोचंती हम प्रतिनिधि प्रशांत। पूरे देश में होली मनाया जा रहा है, लेकिन मुंबई की अलग ही पहचान है, अलग ही रंग है। हम आपको तस्वीर दिखाते हैं कि मुंबई के लोखंडवाला में किस तरह से होली मनाया जा रहा है। ये तस्वीर है मुंबई के लोखंडवाला की, जहाँ पर आप देखें तो अलग अलग तरीके से अलग अलग रंग देखने को मिल रहा है। यहाँ पर लोग होली सेलिब्रेट कर रहे हैं भारी संख्या में। यहाँ पर धीरे धीरे लोग आएंगे, यहाँ पर सारी व्यवस्थाएं की गई। अगर खास तौर पर आप देखें तो जिस तरह से यहाँ पर लोग हैं, जो यंगस्टर्स हैं, वो उनकी भारी संख्या में यहाँ पर एंजॉयमेंट चल रहा है। दूसरी तरफ मैं आपको दिखाऊं कि सामने जो है लाउड सिस्टम यानी गाने की भी व्यवस्था की गई है होली में। रंग के साथ यहाँ झूमेंगे भी। और मैं आपको दूसरी तरफ दिखाऊं तो सुरक्षा के तौर पर यहाँ पर गार्ड जो है हर जगह तैनात किया गया है, ताकि किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। अगर उसके पीछे मैं आपको दिखाऊं तो टेबल सिस्टम के व्यवस्थाएं की गई, यहाँ पर बैठ के जो है लोग इंजॉय करना चाहे कर सकते हैं। ये कलर है, ये रंग है मुंबई का, इस तरह से मुंबई में होली मनाया जाता है। भारी संख्या में यहाँ पर लोग धीरे धीरे इकट्ठा होंगे और यहाँ पर मनाएंगे कि आखिर कैसे होली मनाया जाता है। एक दूसरे के ऊपर रंग बेचकर
जो है पूरा एंजॉयमेंट किया जा रहा है। सुरक्षा के तौर पर सारी व्यवस्थाएं जैसे मैंने आपको बताया, आप देखें तो ये पूरा क्राउड, ये पूरा जो ग्राउंड है अब लोगों से धीरे धीरे भर जाएगा और इस तरह से होली जो है पूरे दिन तक मनाया जाएगा। आम खास नेता अभिनेता जो है इसी तरह से आप यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, यानी कुल मिलाकर आप देखें तो जिस तरह से मैंने कहा कि जो सिस्टम है, जो साउंड सिस्टम है यहाँ पर आयोजित किया गया है, लोगों को यहाँ पर एंजॉय करने के लिए भी दिया गया है। हर तरह का एंजॉयमेंट जो है मुंबई में होता है, यानी कुल मिलाकर देखा जाए कि पूरे देश में आज होली भले ही मनाया जा रहा है लेकिन मुंबई में जो होली है उसका कुछ अलग ही रंग है, अलग ही अंदाज है और यहाँ पर सभी एक दूसरे को रंग लगा कर, गले लग कर उन्हें बधाई दे रहे हैं होली का। और ये ज़्यादा क्राउड जो है आप देखें तो ये फ्लोर है, डांस फ्लोर जो बनाया गया है, यहाँ पर आप ना सकते झूम भी सकते हैं। कुल मिलाकर देखें तो जिस तरह से रंगों का ये त्यौहार है पूरे देश में मनाया जा रहा है लेकिन इसका अलग अंदाज मुंबई में है और जो अभी देखा जा रहा है, और इसी तरह से आज मुंबई के हर नुक्कड़ हर रोड पर जो है लोग एक दूसरे को मिलकर कलर लगा रहे हैं और इसी तरह से इंजॉय कर रहे हैं। कैमरामैन विलास चिपड़े के साथ विशाल पांडे, न्यूज़ 18 मुंबई। रंगर पर्व होली इन आज आरंभ हो सेलिब्रेशन। राजधानी दिल्ली में मध्य होली को नहीं उत्सवर परिवेश, नाली नेली रंगरे रंगीन हो होली खेल सभी व्यस्त। राजधानी दिल्ली में होली का पर्व काफी जोश और हर्ष उल्लास से मनाया जा रहा है। इस वक्त मैं राजधानी दिल्ली के लुटियन जोन में हूँ, जहाँ आप देख सकते हैं ये तमाम लोग होली के उत्साह में, होली के रंग में रंगे हुए हैं। सबसे पहले मैम आपसे पूछना चाहूंगा, कैसे सेलिब्रेट करी होली आप? मेरा नाम मंजू जीना है और मैं होली की सब लोगों को, पूरे देशवासियों को बहुत बहुत मुबारक देती हूँ। और होली अच्छे रंगों से खेले और खुश रहे, गुलाल लगाए, अरबी लगाए और फलू फूलों से खिले और सबको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत बधाई। आप लोग क्या कहना चाहिए, देश के युवा कैसे सेलिब्रेट करें होली? सर देखिए, देश जो है वो खुशियों का त्योहार मनाता है, हम लोग खुशियां सेलिब्रेट कर रहे हैं। होली जो है वो एक खुशियों का त्योहार है और आज हमारे लिए खुशी है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लोग सेल्फी खींच रहे हैं, ये सब लोग यहाँ पे मौजूद है और होली सेलिब्रेट करें इसे बात करना चाहेंगे। आप लोग क्या कहना चाहोगे? तमाम ये लोग आप देख सकते हैं कि किस तरीके से होली में उत्साहित है और होली सेलिब्रेट कर रहे हैं, इन्हें ये मैसेज दे रहे हैं कि किस तरीके से होली मनानी चाहिए, हंसी खुशी के साथ, ऑर्गेनिक कलर के साथ ऐसी होली मनानी चाहिए जो साफ हो और सुरक्षित हो। कैमरा पर्सन अनिल के साथ मनोज कुमार मिश्रा, न्यूज 18 नई दिल्ली। रंगर पर्व होली को नहीं सबुठी उत्साह, बरसक थे होली खेल को लेकिन समस्ते बेस उपभोग करते, तेरे यहाँ भितर केमिकाल रंगरे लोके नापसंद करुवा बेले बढ़ी हर्बल अर्गानिक होली चाहिदा, सेपटे सचेतनता बांटा को सबुवर्ष भि एवर्ष भी स्वप्नापति फाउंडेसन प्राकृतिक रंग को नहीं करुंट हर्बाल होली पर्व। क्षतिकारक रंग नुहे, प्राकृतिक सामग्री तैयारी रंगरे हेब होली खेल। प्रतिवर्ष भली एवर्ष स्वप्नापति फाउंडेशन तरफ पालन एमिती नियारा होली, हलदी, फुलरस, टमाटो सस, बीट, ता सांगकु मेहंदी, एभली रंग शरीर पर कौन क्षतिकारक हो होली खेल दिजा। से नियारा रंग में दिव्यांग पा खेल जोगदे ओलीउड कलाकार। किंतु हर्बल होली रे आमे जेमती लोक मानक अवेयर करछु कि केमिकल रंग आपण माने खेलंतुनी, आ आपण को पाखरे जो रहीची हळदी, चंदन, मुल्तानी मिट्टी जोडा सब माने आपण को स्किन को कोनोसी प्रकार डैमेज करिवनी, टमाटर पेस्ट हो, बीट रो जो पिचकारी खेलिया पे छुआ मानको बीट को पेस्ट करि ता पानी ऐड करले जते कलर बाहरिबो, तो आमे कहउछु एमते सब प्राकृतिक रंग को नेकी समस्ते प्राकृतिक वे रे हर्बल होली खेलंतु। आ हर्बल होली रे जेमती इवनिंग रे प्रोग्राम थाए आ सेते बहुत प्रकार रंगारंग कार्यक्रम थाए, डांस सिंगिंग ये थाए, ता सहित आमर किछि स्पेशल चिल्ड्रेन आस्थांती तांकर सॉन्ग थाए, डांस प्रोग्राम थाए छुआ मानकर कुनी कुनी पिला मानकर, तो एमतिया आमर 3 घंटार कार्यक्रम रहिछि। बाजार रे मध्य पूर्व अपेक्षा कमीछि केमिकल रंगर चाहिदा, लोकों को चाहिदा को देखि हर्बल रंग बेसी आसुथिबा व्यवसायी कहिछन्ति। बार्निश मुंडफटार जागा नेछि चिकमिक गुलाल,
ଅର୍ଗାନିକ ରଙ୍ଗ କୌଣସି ହାନି କରୁନଥିବା ବେଳେ ପିଲାଙ୍କ ପାଇଁ ଖୁବ୍ ଭଲ ବୋଲି ଗ୍ରାହକ କହିଛନ୍ତି। ଛୋଟ ଛୁଆଙ୍କ ସ୍କିନ୍ ଗୁଡ଼ା ଯେତେ ସଫ୍ଟ, ସେଥିପାଇଁ ଛୁଆଙ୍କ ପାଇଁ ରଙ୍ଗ ଆମେ କିଣୁଛୁ ହର୍ବାଲ। ହର୍ବାଲ ତ ଡେଫିନେଟଲି ଦାମ ଅଧିକା, ଲୋକ ଯେହେତୁ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟେଡ୍ ହର୍ବାଲ ପାଇଁ, ଆଉ ଦୋକାନ ବି ସେଇ ଅନୁଯାୟୀ ଚାହିଦା ତାଙ୍କ ମେଣ୍ଟେଇବା ପାଇଁ ଲୋକଙ୍କଠୁ ପଇସା ଅଧିକା ନେଉଛନ୍ତି। ଆଉ ଲୋକ ବି ଆଜିକାଲି ଏତେ ହେଲ୍ଥ କନସିୟସ୍, ପଇସାକୁ ଦେଖୁନାହାନ୍ତି। ହର୍ବାଲ ହୋଲିର ଚାହିଦା କଷ୍ଟମରଙ୍କର ବହୁତ ଅଛି, ତାର ଚାହିଦା ବହୁତ କମିଗଲାଣି ବର୍ତ୍ତମାନ। ବାନିଶ ବଦଳେ ତ ସାଇନିଂ ଗୁଲାଲ ଆସିଗଲାଣି, ଯେଉଁଟାକି ହର୍ବାଲ ଅଛି, ତ ଲୋକଙ୍କର ଚାହିଦା ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସାଇନିଂ ଗୁଲାଲ ଉପରେ ଅଛି, ହର୍ବାଲ ଗୁଲାଲ ଉପରେ ଅଛି, ଏବଂ ସିଲ୍କି ଗୁଲାଲ ଉପରେ ଅଛି। ଦିନକ ପରେ ହୋଲି, ରଙ୍ଗର ଏହି ଖେଳରେ ରଙ୍ଗୀନ ହେବା ପାଇଁ ସବୁଆଡ଼େ ଚାଲିଛି ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଆୟୋଜନ। ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ଗୌରପ୍ରସାଦ ରାଜଗୁରୁଙ୍କ ସହ ନିରୁପମା ବେହେରା, ନ୍ୟୁଜ୍ 18 ଓଡ଼ିଆ। ସମସ୍ତ ରହିଛି ଭାରତ 360 କୁ ଏଟ ରଖିବା। ଆଦ୍ୟ ଖବର ପାଇଁ ଲଗ୍ଅନ୍ କରନ୍ତୁ news18india.com। ନମସ୍କାର।